आज मैं आपको कोल्ड्रेक्स टैबलेट के बारे में बताऊंगा कि इसकी क्या क्या अफादियत है। ये टैबलेट नज़ला, ज़ुकाम, बुखार और खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आप भी इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ज़रूर फ़ायदा होगा। आज मैं आपको कोल्ड्रेक्स टैबलेट के बारे में बताऊंगा कि इसकी क्या क्या अफादियत है। ये टैबलेट नज़ला, ज़ुकाम, बुखार और खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आप भी इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ज़रूर फ़ायदा होगा।